ये हमारी RS 200 का नंबर आ चुका है, जो आपके सामने पीछे कंडम खड़ी हुई थी बिल्कुल ही, तो इसका नंबर आ चुका। पूरी ऑल ओवर तैयार करेंगे इसे हम बिल्कुल ही। इसमें आपको बताया था कोई भी सामान नहीं है, ना इसके अंदर थ्रॉटल बॉडी थी, ना इसके अंदर ये बैटरी बॉक्स था, ना इसका ECU था। ये थी BS4 छोटे ECU वाली गाड़ी थी ये, तो जिसे हम कन्वर्ट कर रहे हैं बड़े ECU के अंदर। तो पूरी कंप्लीट तैयार करेंगे और बढ़िया सी लुक के साथ टायर शायर सब नए डालेंगे, इसके टायर वगैरह भी। और काफ़ी सारा सामान तो पुराना ही ढूंढ के लगा रहे हैं हम। तो टायर देखिए क्या हालत है इनकी। तो पूरी कंप्लीट तैयार करते हैं। चालू हो चुका है इसका काम, देखिए चालू है।